ये लो, तुम भी लो। अरे बेटा, तुमने अपनी मम्मा को क्यों बांध दिया? अरे पापा, ये हमारी मम्मा नहीं, ये तो मॉन्स्टर है। मैं तुम्हें बम से उड़ा दूंगा। अरे बेटा, मैं तो तुम्हारी असली मम्मा हूँ, तूने मुझे क्यों बांध दिया? तुम मेरी मम्मी कभी नहीं हो सकती, क्योंकि तुम्हारे पीछे पूंछ लगा है। मैं तुम्हें भी बम से उड़ा दूंगा। अरे बेटा, मैं तो तुम्हारी असली मम्मा हूँ, तुम मुझे खोल दो। नहीं, तुम मेरी मम्मी कभी नहीं हो सकती। तुम्हारा असली रूप देखकर सबका होश उड़ जाएगा। लेकिन वो देखने से पहले आप भी अपनी मम्मा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में आई लव मम्मा लिख दो। अरे वाह, ये तो मेरी असली मम्मा है।